बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाहिद रज़ा राजा, चेयरमैन पाकिस्तान ओवरसीज़ फोरम आपसे मुखातिब है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि सैलाब ने पाकिस्तान खसूसन पंजाब के बाज़ इलाकों में अपनी तबाहकारियों से किसानों को बहुत नुकसान पहुंचाया। रफ़ाई और फलाही अदारे काम कर रहे हैं, जिसमें हमारा पाकिस्तान ओवरसीज़ फोरम भी काम कर रहा है। लेकिन मैं आपको बताऊं, ये बहुत ही आर्जी और टेम्परेरी रिलीफ है और अलखिदमत भी बहुत अच्छा काम कर रहा है। लेकिन इस आर्जी रिलीफ से वहाँ के बासियों का एक दिन, एक हफ्ता या 10 दिन गुजर सकते हैं, बल्कि इसके बाद फिर वो इसी तरह रोड पर आ जाएंगे। लेकिन हकूमती वज़रा भी दौरे कर रहे हैं और मैं बाज़ दफ़ा हैरान होता हूँ कि हकूमती वज़रा जो हैं वो बिरयानी का एक एक पैकेट लेकर फ़ोटो खिंचवा कर चले जाते हैं। मेरी अरबाब इख्तियार से ये अपील है कि किसानों की जो फसलें उजड़ गई हैं, उनके जो घर तबाह हो गए हैं, उनके जो मवेशी का लॉस हो गया है, उनका तखमीना लगाकर खा वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट से दें, खा वो दूसरे किसी बजट से दें, उनकी फिल फौर मदद की जाए और उनका जो नुकसान हुआ है उसका अजाला किया जाए। खुदारा इस तहरीक को चलाएं ताकि जो देहाती लोग हैं वो सबसे ज़्यादा मुतासर हुए हैं और जिनकी फसलें उजड़ गई हैं, जिनके मवेशी चले गए हैं और जिनके घर तबाह हो गए हैं, उनको एक आहद दिन की रिलीफ नहीं, उनको कम अज़ कम 6 महीने की रिलीफ दी जाए और इस एरियाज़ को आफतज़दा एरिया करार देकर वहाँ के बिजली के बिल और मालिया भी माफ़ किया जाए। आओ इस तहरीक का हिस्सा बने और इस तहरीक को चलाएं ताकि अरबाब इख्तियार को पता चले कि कौम जो सैलाब में डूब गई है उसकी किस तरह मदद की जाए। बहुत शुक्रिया।